अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज ये हमारे पास एक मोबाइल आया है क्यू मोबाइल एनर्जी X1। इसके अंदर प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसका चार्जिंग जैक बिल्कुल टूट चुका है। हम इसको खोलेंगे और इसका चार्जिंग जैक बदली करेंगे, और इसको खोलने और चार्जिंग जैक बदली करने में जो जो हमारी एहतियातें होती हैं वो लाजिम हमने सारी मद्देनज़र रखनी है। ये ना हो कि हमारे खोलने के अंदर कोई और चीज़ भी इसकी ख़राब हो जाए। मैंने इसको तकरीबन बाकी सब चेक कर लिया है, तकरीबन बाकी सब सही है। हमने खाली इसको खोलना है और इसका चार्जिंग जैक लगाना है। ठीक है, मैं इसको खोलना स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले मैं इसमें ले लेता हूँ प्लास्टिक। ये आ गया प्लास्टिक। मैं इसके सबसे पहले स्क्रू खोल लेता हूँ सारे। ठीक है जी, इसके स्क्रू सारे खुल गए हैं। मैं इसको ओपनर की मदद से इसका फ्रंट केस और हड्डी को जुदा कर लेता हूँ। ये आ गया हमारे पास ओपनर। हल्का हल्का मैं हर तरह से इसको दबाता जाऊंगा और ये खुलता जाएगा। ठीक है जी, इसका फ्रंट केस हमने खोल लिया। इसका बैक हमें खोलने की फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है क्योंकि चार्जिंग जैक इसका फ्रंट में लगा हुआ है। हम इसका खाली फ्रंट सेटअप खोलेंगे और कोई भी रिबन वगैरह है तो वो निकाल लेंगे। सबसे पहले हम इसकी रिबन निकाल लेते हैं LCD और पैनल की। ये मैं इसका लॉक खोल रहा हूँ। ये कैमरे का भी लॉक खोल लिया और ये मैंने इसकी बैटरी की रिबन निकाल दी। ठीक है, और ये साथ में मैं इस कैमरे का भी ये निकाल दिया। और साथ में आप देखें कि ये पावर बटन और वॉल्यूम डाउन वॉल्यूम अप की एक पूरी रिबन लगी हुई है। ये सोल्ड की हुई है, तो इसको मैं अगर सर्किट को ज़बरदस्ती निकालता हूँ तो ये रिबन इसकी कट जाएगी। मैं क्या करूँगा, इसके ये जो वॉल्यूम अप वगैरह के जो भी पैनल है इसको मैं बाहर निकाल लूँगा ताकि मुझे इसके टांके भी खोलने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, ये इसकी रिबन मैंने बाहर निकाल ली और मैं अब इसका ये भी बाहर निकाल लेता हूँ। इसमें देख लें एक स्क्रू लगा हुआ है, स्क्रू को भी मैं खोल लेता हूँ। खोलते वक्त आपने एहतियात रखनी है, कहीं पर कोई भी स्क्रू वगैरह लगा हुआ है तो उसको निकाल लें आप। ठीक है जी, ये सर्किट तो मैंने एहतियात से बाहर निकाल लिया। इसको निकालते वक्त आपने जहन में रखना कि इसके इस कॉर्नर पे इसकी सिग्नल की रिबन भी आ रही होती है, तो आपने निकालते वक्त इसकी सिग्नल की रिबन को निकाल लेना है। पहले ये मैंने निकाल लिया है, ये यहाँ पर लगती है। ठीक है, इसको हम बाद में लगाएंगे। इसका जैक टूटा हुआ है, हमने खाली जैक बदली कर देना है इसका। ये मैं इसका कैमरा भी फ़िलहाल निकाल लेता हूँ। ठीक है, और ये इसका सेंसर लगा हुआ है और ये इसका यहाँ प्लास्टिक वगैरह लगा हुआ है, इसको भी साइड पे निकाल लेता हूँ। अच्छा, इसके फ्रंट में सेंसर लगा हुआ है। मुझे चाहिए कि मैं हीट इसको इस तरफ से दूँ, इस तरफ से हीट दे के हम इसका चार्जिंग जैक बदली कर देंगे। ठीक है जी, मैं हीट गन चालू कर लेता हूँ। अच्छा, चार्जिंग जैक लगाते वक्त हमें इसकी दोनों साइडों को देख लेना है। ये साइड इसकी ऐसी है कि तकरीबन यहाँ से हीट दी जा सकती है, और इस साइड पे सेंसर और ये जैक वगैरह लगा हुआ है। अगर हम इस साइड से हीट देंगे तो इसका ख़राब होने का ख़तरा है, और अगर आप इसी साइड से हीट देना चाहते हैं तो पहले इसको कवर करना ज़रूरी है। ठीक है, मैं इसको इस साइड से हीट दूँगा और यहाँ से इसको फ़िलहाल निकाल लूँगा। निकालते वक्त
या तो आपके पास पीसीबी बोर्ड होना चाहिए या फिर आप इसको यूँ रख के भी इसको निकाल सकते हैं। ठीक है जी, मैंने इसको अब इसमें रख लिया है। इसका मैं निकाल देता हूँ बाहर। इसको मैं दे रहा हूँ हीट इस साइड से और खाली चार्जिंग के जैक की तरफ ही हमारी हीट जानी चाहिए। जब तक ये अच्छा खासा गर्म नरम नहीं हो, हमने इसके साथ ज़बरदस्ती नहीं करनी, वरना क्या होगा कि इसके फ्रंट ख़राब हो जाएंगे। ठीक है, मैं इसको हल्का हल्का हीट भी दे रहा हूँ और हिला जुला के भी देख रहा हूँ कि खुद ब खुद ये अपनी मर्ज़ी से बाहर आए। ठीक है, ये बाहर निकल गया। अब हम इसकी जगह को साफ़ करेंगे और इसकी जगह दूसरा जैक लगा देंगे। चार्जिंग जैक लगाते वक्त तो हमने इसको जैक को बना लेना है कि ताकि इसकी मजबूती पक्की हो। मैं क्या करूँगा, थोड़ा हल्का हल्का बिरोगा इसके टांगों पे और हल्का हल्का सोल्डिंग वायर इस पर लगा दूँगा। इसके सेंटर वाली जगह पे भी लगा दूंगा ताकि इसकी जो खुले नहीं है जैक, लूज़ नहीं है, क्योंकि यहाँ पर होता है इसका जोड़। ये जोड़ वाली जगह पे भी लगा दिया और मैं इसका ये जगह जो है जाके नीचे फिट होगी तो यहाँ पर भी इसको आयरन को फेर देता हूँ। ठीक है, और इस साइड पर याद रखें कि अगर हम इस चार्जिंग जैक को इस तरह बनाए बगैर लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, कच्चा रहेगा। तो हमें हमेशा इस तरह पहले इसको बना लेना है और फिर जाके इसको हमने लगाना। ये तैयार हो चुका है अभी हमारा जैक, और इसको हम मशीन से लगाने की ज़रूरत नहीं, हम सिर्फ आयरन से ही इसको लगा लेंगे। मैं इस जगह को थोड़ा थोड़ा साफ़ कर लेता हूँ, हल्का बिरोज़ा भी लगाता हूँ। साढ़े 8 का इशा है तो फिर 9 बजे का रखना है। अच्छा यहाँ हल्का हल्का सोल्डिंग वायर और लगा देता हूँ इसको। साइड पे भी लगा देता हूँ क्योंकि जो आप चार्जिंग जैक लगा रहे हैं ऊपर की जानिब होगा ताकि इसकी पकड़ मजबूत हो जाए। ठीक है, ये हो गया पूरा। अब हम इसको अपने फिक्स जगह पे रख के किसी एक साइड का टांका लगा देंगे और फिर इसका लेवल चेक करेंगे। लेवल ठीक होगा तो बाकी टांके भी लगा देंगे, लेवल ख़राब होगा तो हम इस एक टांके से इसके लेवल को बना सकते हैं, एक टांके को नरम करके।
साइडों के दोनों टांके लगा लिए हमने। अब बैक साइड के इन सारे पाँचों के पाँचों टांकों को भी हम मजबूत कर देंगे। ठीक है जी, पेट्रोल लिया मैंने, इसकी अब सफाई कर देता हूँ। इस तरफ से भी उस तरफ से भी। ठीक है जी, इसके सारे टांके हमने लगा लिए हैं और बिल्कुल सही लग गए हैं। अब हम इसको चेक करेंगे कि चार्जिंग कर रहा है कि नहीं। वापस से इसमें फिट करेंगे। सबसे पहले आपने इसकी सिग्नल की रिबन लगा लेनी है। सिग्नल की रिबन लगाने के बाद जो है आपने इसको फिट करना है, ठीक है। और कोई भी चीज़ इसकी गलत ना फिट हो। मैंने देख लिया, ये पूरा हो गया, कंप्लीट हो गया। ये है जी इसकी एलसीडी की रिबन। ये मैंने इसकी एलसीडी की रिबन लगाई। ये टच की रिबन है। ठीक है, ये इसकी टच की रिबन लग गई। कैमरा नहीं लगाया हमने, कैमरा इसका लगा लेते हैं पहले। इसको मैं थोड़ा सा उठा लेता हूँ। ठीक है जी, इसका कैमरा भी लग गया। और इसकी मैं रिबन दोबारा बाहर निकाल लेता हूँ और इसको अब दोबारा लगा देता हूँ। ठीक है, ये आ गई इसकी बैटरी की रिबन। और ये आ गई इसकी सेंसर की रिबन। ये जी हमारी सारी रिबनें लग गई। ये सेंसर की रिबन लग गई और ये इसका मैंने लॉक बंद कर दिया। अब मैं इसके पावर बटन जो निकाले थे इनकी रिबन को भी अपनी सही जगह फिट कर देता हूँ।
ठीक है जी, ये भी फिट हो गया। और अब मैं इसकी चार्जिंग चेक कर लेता हूँ मज़ीद इसको पैक करने से पहले। ठीक है जी, इसको मैं चेक कर लेता हूँ कि चार्जिंग कर रहा है कि नहीं। ये मैंने इसका जैक लगाया और ये इसने चार्जिंग शुरू कर दी। ठीक है जी, ये 20% बता रहा है। अब मैं इसको सारे इसके स्क्रू बंद कर दूँगा।